भाई ने गलत इंसान को कार में उठा लिया यार, एक बार वीडियो देखो। भैया थोड़ा आगे तक छोड़ देंगे क्या मुझे? हाँ छोड़ देंगे, बैठो। पीछे से खुलवा दो। हाँ खोल भाई। अरे आप बैठ जाओ ना। अरे बैठो बैठो। अरे वो डिक्की में लाश पड़ी, उसका क्या करना है? भाई लगाते ठिकाने को तो अपन, वो सब छोड़, अपना सामान का पड़ा है। सामान तो मैंने डिक्की में रखा था पीछे। ठीक है। एक मेरे भाई तो किडनी की व्यवस्था हुई कि नहीं हुई? अरे भाई होगी ना व्यवस्था। सही बोल रहे हैं भाई लोग। गर्मी ज्यादा लग रही ना कार में। हाँ भाई झंडू, कार में बैठा है, जैकेट पहन रखा, ऊपर से एसी बंद है, तो गर्मी तो लगेगी ना। हाँ सही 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 बात है। मेरे को जैकेट खोल देना चाहिए ना। हाँ। ये तो ले